और वीरू क्या हुआ, इतने दिनों से ऑनलाइन क्यों नहीं आ रहा था? अरे बस यार बीमार था थोड़ा सा। डॉक्टर के पास गया फिर? नहीं अभी नहीं गया। तो फिर कब जाएगा? अरे अभी बीमार हूँ, फिर कभी जाऊंगा। अरे भाई, वैसे कालू मेरी लिस्ट में प्रिया कौन है? जब तुझे नहीं पता तो मुझे कैसे पता होगा? रुक अभी पूछता हूँ। हेलो प्रिया, तुम मेरी लिस्ट में आई कैसे वैसे? अरे मैं प्रिया नहीं, दीक्षा हूँ। कौन दीक्षा? अरे वही दीक्षा यार, जब मैं ग्रैंड मास्टर पे थी तब कलू ने मुझे रोस्ट किया था। अच्छी तरह से जानता हूँ, तुम जैसी लड़कियों की औकात ना आर से शुरू होकर डी पर खत्म होती है। अच्छा, अरे तो फिर तुमने अपना नाम चेंज क्यों किया? करना पड़ा, मेरे लिस्ट में जितने भी लड़के हैं ना वो सब तुम्हें जानते हैं।